नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू हरियाणा पत्रिका। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी में जो क्लर्क की 45 वैकेंसी निकली हैं, उसका जो सिलेक्शन क्राइटेरिया है उसके बारे में हम आज बात करेंगे। और साथ में ये भी बात करेंगे कि 2019 में जो वैकेंसी निकली थी उसमें और 2024 में जो वैकेंसी निकली है उसमें सिलेक्शन क्राइटेरिया में मेन चेंजेस क्या हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जो फेस हैं वो 4 ही हैं पिछली बार की तरह। टाइपिंग टेस्ट, एप्टीट्यूड टेस्ट, कंप्यूटर एप्रिसिएशन टेस्ट और एकेडमिक क्वालिफिकेशन। इनमें डिफरेंस क्या है? पहले एप्टीट्यूड टेस्ट था तीसरे नंबर पर, यानी कि फेस 3 था पिछली बार 2019 में। मैं आपको ये दिखा भी देता हूँ कि फेस 3 था आपका एप्टीट्यूड टेस्ट, और अब की बार है ये फेस 2। पिछली बार एक चीज़ और थी, जो टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई करके गए थे बच्चे, उनका जो एप्टीट्यूड टेस्ट है और जो कंप्यूटर एप्रिसिएशन टेस्ट है वो दोनों ही एक साथ हुए थे, अलग अलग फेस में वो नहीं हुए थे। यानी टोटल 50 मार्क्स का एग्ज़ाम्स उनका हुआ था। दोस्तों, उसके अलावा अगर हम बात करें तो दूसरा जो चेंज है वो ये है कि जो टाइपिंग टेस्ट का जो मार्क्स कैलकुलेशन का जो फॉर्मूला है वो भी यहाँ पर चेंज कर दिया गया है। उसके बारे में हम आगे बात करेंगे। आगे जो एप्टीट्यूड टेस्ट है उसमें जो चेंज है वो भी मैं आपको यहाँ बता देता हूँ। डिटेल्ड में आगे बात करेंगे उसके बारे में। दोस्तों, एप्टीट्यूड में जो चेंजेज हैं वो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ डिटेल्ड में। इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। मेन चेंज तो एप्टीट्यूड टेस्ट में ये है कि पिछली बार 3 पोर्शन थे इसमें, इंग्लिश, रीजनिंग और न्यूमेरिकल एबिलिटी। दोस्तों, अब की बार इसमें एक एक्स्ट्रा पोर्शन ऐड किया गया है, वो है हिंदी। यानी कि इसको इंग्लिश प्रोफिशिएंसी नाम ना देकर अब की बार नाम दिया गया है लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी, जिसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों ही इंक्लूड करे गए हैं। वो बात अलग है कि हिंदी और इंग्लिश दोनों के मार्क्स लगा के 10 बनते हैं, और रीजनिंग के 10 और न्यूमेरिक एबिलिटी के 10 मार्क्स लगा के टोटल 30 मार्क्स यहाँ पर आपके बन रहे हैं। दोस्तों, जो तीसरा जो चेंज है वो ये है कि जो फेस 1 और फेस 2 को क्वालिफाई करेगा वही फेस 3 में जा पाएगा। और जो क्वालिफाइंग का जो तरीका है, जो सिस्टम इन्होंने बनाया है अब की बार, वो ये है कि कैटेगरी वाइज जितनी भी पोस्टें हैं उनके 5 गुना कैंडिडेट्स को ही कैटेगरी वाइज बुलाया जाएगा, और इसके जो क्वालिफाइंग मार्क्स रहेंगे वो रहेंगे एप्टीट्यूड टेस्ट के 12। और दूसरी चीज़ इसमें ये है कि मान लो अगर जो बच्चे क्वालिफाई करते हैं उनकी संख्या 30 या 30 से कम रहती है तो उन सबको ही फेज़ 3 के लिए बुलाया जाएगा। दोस्तों, उसके बाद जो चौथा जो मेन बदलाव है इसमें, वो यहाँ पर किया गया है जो एकेडमिक क्वालिफिकेशन के जो मार्क्स हैं 20, उनको लेकर किया गया है। पिछली बार क्या था कि आपके ग्रेजुएशन के जो मार्क्स थे उनको 0.2 से मल्टीप्लाई करके जो है आपके मार्क्स जो है कैलकुलेट करे गए थे। मैं आपको यहाँ दिखा भी देता हूँ। दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं मार्क्स इन एकेडमिक क्वालिफिकेशन आउट ऑफ 20 इज इक्वल टू परसेंटेज ऑफ मार्क्स एट ग्रेजुएशन लेवल मल्टीप्लाइड बाई 0.2। फॉर एग्जांपल, अगर आपके 60% मार्क्स हैं ग्रेजुएशन में तो इसको 0.2 से मल्टीप्लाई करके आपके जो हैं मार्क्स यहाँ पर कैलकुलेट करे गए थे। अब की बार जो है दोस्तों ऐसा नहीं है, इसमें भी बदलाव किया गया है। और वो बदलाव क्या है वो आप यहाँ पर साफ साफ देख सकते हैं। वो बदलाव दोस्तों ये है कि यहाँ पर
3 स्लैब बनाई गई हैं। पहली स्लैब है बिलो 50% मार्क्स, यानी कि 50% से कम है 10th में, 12th में और ग्रेजुएशन में। तो सिनेरियो ये बनेगा कि अगर 10th में 50% से कम मार्क्स हैं तो 2 मार्क्स मिलेंगे, 12th में है 50% से कम तो 2 नंबर मिलेंगे, ग्रेजुएशन में है 50% से कम तो आपको 2 नंबर मिलेंगे। अगर अब बात आती है स्लैब नंबर 2 की, आपके मार्क्स अगर 50% या 50% से ऊपर और 60% से कम हैं तो आपको 10th में 4, 12th में 4 और ग्रेजुएशन में 6 नंबर जो है मिलेंगे। उसके बाद स्लैब 3 आती है जिसमें आपके मार्क्स 60 हों या फिर इससे ऊपर हों तो आपको 10th में 6, 12th में 6 और यूजी के आपको 8 मार्क्स मिलेंगे। दोस्तों उसके बाद हम बात करते हैं फेज़ 1 की। इसमें है टाइप टेस्ट इन इंग्लिश। तो दोस्तों यहाँ पर जो पिछली बार क्राइटेरिया था वो क्या था? पिछली बार क्राइटेरिया इसमें ये था कि जो आपकी टाइपिंग स्पीड आई है उसमें से 30 माइनस करके जो भी बचता है वो जो है आपके फेज़ 1 के मार्क्स माने जाएंगे। फॉर एग्जांपल अगर आपकी टाइपिंग स्पीड पिछली बार आई थी 52 और तो आपके मार्क्स जो हैं कैसे कैलकुलेट करे जाएंगे? 52 माइनस 30, यहाँ पर बचता है 22 मार्क्स आपको पिछली बार अलॉट कर दिए गए थे। लेकिन अब की बार ऐसा नहीं है। जिस कैंडिडेट ने 30 की स्पीड से टाइप किया है उसको 25 मार्क्स तो मिलेंगे ही मिलेंगे। The marks in the type test will be calculated as follows: 25 marks for a speed of WPM equal to 30, यानी कि जिसने 30 की स्पीड से टाइप कर दिया उसको 25 मार्क्स तो उसने सिक्योर कर ही लिए। उसके अलावा अगर उसकी टाइपिंग स्पीड एक एक्स्ट्रा आती है, 30 से ज़्यादा आती है यानी कि 31 आती है तो उसको 25.5 मार्क्स मिलेंगे, यानी कि 30 से ऊपर एक स्पीड का आपको 0.5 मार्क्स जो हैं आपको मिलेंगे। यानी कि अब की बार आपको 30 मार्क्स लेने के लिए टाइपिंग टेस्ट में 60 वर्ड पर मिनट की टाइपिंग जो है टाइप करने की ज़रूरत नहीं है। आप 40 की टाइपिंग टेस्ट 40 वर्ड पर मिनट टाइप करके भी आप 30 मार्क्स जो हैं ले सकते हैं। तो जो अब की बार पिछली बार टाइपिंग टेस्ट का जो वेटेज था वो अब की बार कम कर दिया गया है। दोस्तों उसके बाद हम बात करते हैं फेज़ 2 की, जो कि अब की बार है एप्टीट्यूड टेस्ट। ये अब की बार अलग से होगा, पिछली बार की तरह नहीं है कि आपका फेज़ 2 और फेज़ 3 दोनों इकट्ठे लिए जाएंगे। ऐसा नहीं होगा। जो फेज़ 1 में क्वालिफाई करेगा उसको फेज़ 2 में फेज़ 2 के लिए क्वालिफाई माना जाएगा। जो फेज़ 2 भी क्वालिफाई करता है उसको ही फेज़ 3 के लिए बुलाया जाएगा। और जो फेज़ 2 का जो क्राइटेरिया है अब की बार मैक्सिमम मार्क्स है 30 और जो पासिंग मार्क्स इसमें रहेंगे वो रहेंगे 12। और इसमें जो है अब की बार हिंदी को भी ऐड किया गया है। पिछली बार हिंदी इसमें नहीं थी। तो लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी इसमें पहला है, दूसरा है रीजनिंग एबिलिटी और तीसरा है इसमें न्यूमेरिक एबिलिटी। तीनों के ही 10-10 मार्क्स रहेंगे, 10, 10 और 10। इंग्लिश के 5, हिंदी के 5, बाकी तो 10-10 इसके हैं ही। तो टोटल 30 मार्क्स का आपका एप्टीट्यूड टेस्ट रहेगा। और इसमें जो क्वालिफाइंग का जो क्राइटेरिया है वो यहाँ पर दिया गया है। फॉर ईच वैकेंसी कैटेगरी वाइज 5 times कैंडिडेट्स विल बी शॉर्ट लिस्टेड बेस्ड ऑन मेरिट पॉइंट्स कैलकुलेटेड एज फॉलोज, यानी कि जो आपकी कैटेगरी है उसमें जो वैकेंसी हैं उसके 5 गुना कैंडिडेट्स को ही फेज़ 3 के लिए बुलाया जाएगा। और यहाँ पर एक सिचुएशन और दी गई है, अगर जो 5 टाइम कैंडिडेट्स हैं फेज़ 2 में जो क्वालिफाई करते हैं वो 30 या 30 से कम बनते हैं तो सबको ही क्वालिफाई यहाँ पर मान लिया जाएगा फेज़ 3 के लिए। दोस्तों उसके बाद बात आती है फेज़ 3 की कंप्यूटर एप्रिसिएशन एंड एप्लीकेशन टेस्ट। दोस्तों इसके मार्क्स हैं 20 और पासिंग मार्क्स हैं इसमें 8। दोस्तों फाइनल मेरिट पॉइंट्स विल बी कंप्यूटेड एज
जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी आपकी वो इसके बेस पर बनेगी। मार्क्स इन टाइपिंग टेस्ट, मार्क्स इन एप्टीट्यूड टेस्ट, मार्क्स इन एप्रिसिएशन एंड एप्लीकेशन टेस्ट प्लस एकेडमिक मेरिट पॉइंट्स। इनके बेस पर जो है आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी। तो दोस्तों ये है कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी में जो क्लर्क की वैकेंसी निकली हैं उसके लिए जो सिलेक्शन क्राइटेरिया अब की बार अपनाया गया है वो, और 2019 में जो सिलेक्शन क्राइटेरिया था उसमें जो चेंजेस करे गए हैं अब की बार, वो मैंने आपको यहाँ पर कुछ समझाने की कोशिश करी है। और जो अब की बार का जो सिलेक्शन क्राइटेरिया है वो पिछली बार से काफ़ी तो नहीं कह सकते लेकिन कुछ हद तक अलग है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। और अगर आप चाहते हो कि मैं इस पर और भी वीडियो बनाऊं तो आप कमेंट करके मुझे ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जुड़ के मुझे कमेंट करिए, ताकि मैं कुछ समय निकाल कर आपके लिए इसके बारे में वीडियो लेके आऊं। तो दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा।